तुम एक स्टॉप वॉच को एक्जैक्टली 3 सेकंड पे रोक सकते हो। तो आज मैं फिर से कुछ ऐसी चीजें ट्राई करने वाला हूँ जो गूगल के हिसाब से करना इम्पॉसिबल है। सबसे पहले कि हम अपनी आंखों को खोल के स्नीज नहीं कर सकते, और इसे ट्राई करने के लिए मैंने ब्लैक पेपर को अपने नोज पे लगा लिया, जिससे मुझे छींक भी आ गई और मैंने अपनी आंखें भी खुली रख ली। और दूसरे कि हम एक स्टॉप वॉच को एक्जैक्ट 3 सेकंड पे नहीं रोक सकते। तो जब मैंने इसे ट्राई करा तो ये ऑलमोस्ट 3 सेकंड्स पे रुक चुकी थी, और मैंने इसे बहुत बार ट्राई करा और बार बार फेल होने के बाद फाइनली मैंने इसे कर ही दिया। तीसरे कि हम एक पानी की बोतल को फर्स्ट टाइम में कभी फ्लिप नहीं कर सकते, पर इसमें तो मैं एक्सपर्ट हूँ और मैंने इसे फर्स्ट टाइम ही कर दिया। एंड अब आप भी कर दो लाइक एंड सब्सक्राइब।